जय हिंद साथियों, हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन सेंटर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का वीडियो लेक्चर है जो हमारा वह है 0.22 डीलक्स राइफल पर। इस वीडियो में हमने इसकी विशेषताएं और इसके पार्ट्स पर जो है वीडियो बनाया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। डीलक्स राइफल जो 0.22 है वो है क्या? तो यह एकमात्र ऐसी राइफल है जो कि रिकॉइल लेस राइफल होती है और कैडेट को ट्रेनिंग के समय फायर का परिचय कराने के लिए या फिर उसे फायर कराने के लिए इस राइफल का यूज़ किया जाता है। हालांकि इसका जो डैमेज होता है वो काफ़ी कम होता है और इसका अधिकांश यूज़ जो है वेपन ड्रिल और जो है निशानेबाजी के लिए किया जाता है, जिससे कैडेट अच्छी तरीके से निशाना लगाना सीख सके। तत्पश्चात जो बड़े वेपन हैं हमारे, जैसे SLR हुआ, N.c.c. राइफल हुआ, इनसे फायर कराया जाता है। अब नंबर आता है कि इसकी विशेषताएं। 0.22 डीलक्स राइफल की जो विशेषताएं हैं वो हमारी इस प्रकार हैं और हम इनको समझेंगे। फिर इसके बाद हम समझेंगे जो 0.22 डीलक्स राइफल है, इसके जो मेन पार्ट्स हैं, पुर्जे हैं, उनको समझेंगे। अभी हम समझते हैं इसकी विशेषताओं पर। तो नंबर 1 हो जाएगा हमारा कैलिबर। इसका जो कैलिबर है वह रहता है 0.22 इंच। और नंबर 3 हो जाएगा इसकी लंबाई। जो लंबाई है वह रहती है 43 इंच, या फिर अगर सेंटीमीटर में देखा जाए तो 110 सेंटीमीटर। रेट ऑफ फायर रहता है 5 राउंड नॉर्मल, यानी 5 राउंड जो है 1 मिनट में चला सकते हैं नॉर्मली, और 10 से 15 राउंड रैपिड प्रति मिनट। 10 से 15 राउंड भी 1 मिनट में चलाए जा सकते हैं। और इसकी मजल की वेलोसिटी है वह है 1030 फीट प्रति सेकंड, या फिर बोलें तो 1030 फीट प्रति सेकंड इसकी मजल की वेलोसिटी है। जो सफाई की चिंदी का आकार है वह है 4x3/4 इंच, और इसकी जो तेल की चिंदी का आकार है वह है 4x1/2 इंच, यानी आधा इंच। अब बात आती है इसका वजन। तो वजन क्या है इसका? 6 पाउंड वजन होता है। जो रेंज है हमारी इसकी 0.22 राइफल की वह 25 मीटर होती है। अब हमने डीलक्स राइफल की जो विशेषता हैं उनको अच्छे तरीके से समझ लिया है। अब बारी आती है 0.22 डीलक्स राइफल की जो मेन पार्ट्स हैं उनको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं, ताकि हम अपने एग्ज़ाम में अच्छे नंबर ला सकें। तो अब समझते हैं हम 0.22 डीलक्स राइफल के पुर्जों के विषय में। इसके जो प्रमुख पुर्जे हैं या भाग हैं वह इस प्रकार हैं: मजल, फोर साइड प्रोटेक्टर, आउटर बैंड, बैक साइड प्रोटेक्टर, वोल्ट, सेफ्टी कैच, वट, स्मॉल ऑफ द वट हील, वट फ्लेट, लोअर, सिंगल कैरियर, और इसका टो, ट्रिगर, मैगजीन, बॉस, 4 रिंग ऑफ बैनेट, इसमें बैनेट भी लगाया जाता है, और सिलिंग, और एक और हो जाएगा हमारा टो। तो ये सारे इसके जो है मेन पार्ट हैं किसके। तो हमने इस वीडियो लेक्चर में 0.22 डीलक्स राइफल की जो विशेषताएं हैं, इसके पार्ट्स हैं और इसका जो परिचय है वो अच्छी तरीके से जान लिया है। और आपसे एक साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट भी है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको फोर्स से रिलेटेड तथा एजुकेशन से रिलेटेड डेली के डेली अपडेट मिलते रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।